नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट गुरविंदर सिंह। हमारे चैनल सिद्धू टेक इन्फो में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए सॉलिड का, जिसमें हमारे एलएनबी और एंटीना वगैरह हमने परचेज किए सॉलिड कंपनी से, उसके बारे में आपको डिटेल से दिखा रहा हूं और उनकी अनबॉक्सिंग भी दिखा रहा हूं। आप देखते रहिए। हम आपको दिखा रहे हैं हम सबसे पहले इसके ऊपरी का वो हटाते हैं। हम इस कवर को साइड पे काटते हैं और आपको बताते हैं इसमें क्या क्या है। अब हम इसको ओपन कर रहे हैं बॉक्स को, इस साइड से ओपन कर रहे हैं। ऐसी पैकिंग है इसकी। इसके अंदर एक और पैकिंग है। हम इसको भी हटा देते हैं और अब है ये हमारे एलएनबी वगैरह जो हमने परचेज की है। आप देखते रहिए। हम आपको दिखा रहे हैं जो बॉक्स हमने दिया है, हम उसके बारे में आपको दिखा रहे हैं। एक तो हमने जे एलएनबी परचेज किया है, क्वाड एलएनबी, इसके साथ हम आपको अभी दिखा रहे हैं। और हम जो आपको दिखा रहे हैं, हमने जो प्रोडक्ट परचेज किया है उनके बारे में आपको दिखा रहे हैं। एक तो ये मिला है इसके साथ, हम इसको समझ के रख लेते हैं। ये वाले अनबॉक्सिंग का ये भी है, इसके जो हाथ लगाए हमें ये कुछ मिला है। एक डेस्क स्विच है, ये हम साइड पे कर देते हैं। इसमें 3 एलएनबी है और इन 3 को वायर है। आप देख सकते हैं एलएनबी। और ये इनका एलएनबी का जे रिंग है, इसमें 3 एलएनबी लग जाएंगे। आप नज़दीक से देख सकते हैं, ऐसे एडजस्ट हो जाएंगे एलएनबी। और ये 3 एलएनबी का अलग से वायर है जो डिस्क स्विच के साथ लगेंगे। और ये इनके ग्रिल और नट बोल्ट वगैरह है। थैंक यू दोस्तों, नमस्कार, धन्यवाद। हमारा अगले वीडियो देखते रहें। हम आपको इस एलएनबी का और ये जो हमारा सॉलिड का T2 डिजिटल एंटीना है, इसके बारे में दिखा रहे हैं। थैंक यू, धन्यवाद।